हेलो दोस्तों, मेरा नाम है फरमान। आपके लिए एक और प्रीमियम लैपटॉप लेके आए हैं डेल का, शानदार प्राइस में। ये डेल का i5 6 जेन के साथ है, बैकलाइट कीबोर्ड के साथ। i5 6 जेन 8 GB रैम, 256 GB SSD, 3 USB है, सिम स्लॉट है, कार्ड स्लॉट है, ऑडियो जैक है और HDMI स्लॉट है, सी टाइप के साथ है। इनके साथ आपको ओरिजिनल अडेप्टर मिलेगा। तो आप हमारे एन्यू इन्फोटेक को इंस्टाग्राम के चैनल को फॉलो करना और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करना। तो आपको मेरी तरफ से गिफ्ट दिया जाएगा। जिसके कमेंट में सबसे ज़्यादा लाइक होंगे उसको गिफ्ट दिया जाएगा मेरी तरफ से। हो जाओ। थैंक यू। जय हिंद, जय भारत।